नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल आरकेएम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती 2024 की टाइपिंग टेस्ट कब और कैसे होगा, इसके क्या-क्या दिशा निर्देश है। इसके लिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा टाइपिंग टेस्ट की विस्तृत गाइडलाइन 12 दिसंबर 2024 को जारी कर दी गई थी। उस गाइडलाइन का वीडियो दोस्तों मैंने पहले बनाकर आपको बताया था, उसका लिंक भी मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या एंड स्क्रीन पर लगा दूंगा। साथ ही दोस्तों उस गाइडलाइन को आप राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। उसके बाद अब राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा टाइपिंग टेस्ट की डेट घोषित कर दी है और डेट के साथ ही कुछ विशेष दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। इन सब की पालना करते हुए आपको टाइपिंग टेस्ट देनी होगी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 के द्वितीय चरण का यानी सेकंड फेज, जिसमें हिंदी और अंग्रेजी की टंकण गति परीक्षा एवं दक्षता परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती परीक्षा 2024 की परीक्षा 11/8/2024 को आयोजित करवाई गई थी और इस भर्ती परीक्षा में सफल रहे अभ्यर्थियों का अब द्वितीय चरण का कंप्यूटर आधारित हिंदी और अंग्रेजी में टंकण गति व दक्षता परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा 21, 22, 23 और 24 जनवरी 2025 को, यानी दोस्तों 21 जनवरी से लेकर 24 जनवरी 2025 को प्रतिदिन 2 पारियों में आपकी टाइपिंग टेस्ट और दक्षता परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी, जिसमें प्रथम पारी आपकी 10 बजे से लेकर 12 बजे तक और द्वितीय पारी अपराह्न 3 बजे से लेकर 5 बजे तक आयोजित करवाई जाएगी। टंकण गति व दक्षता परीक्षा के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा अपनी ऑफिशियल वेबसाइट rsmssb.rajasthan.gov.in पर 12/12/2024 को अपलोड की गई थी। उस गाइडलाइन को आप जरूर पढ़ ले, उसमें सारे दिशा निर्देश दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा अभ्यर्थियों के लिए कुछ विशेष दिशा निर्देश इस प्रकार है, जिसमें नंबर 1, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा उक्तानुसार कार्यक्रम के अंतर्गत टंकण गति व दक्षता परीक्षा का आयोजन जयपुर शहर के निर्धारित परीक्षा केंद्र पर आयोजित करवाए जाएंगे। यानी साथियों टाइपिंग टेस्ट में जितने भी अभ्यर्थी पास हुए हैं, चाहे वह राजस्थान के किसी भी जिले के रहने वाले हो, टाइपिंग टेस्ट आपको जयपुर के निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर ही देनी होगी। यानी परीक्षा देने आपको टाइपिंग टेस्ट देने जयपुर आना होगा। नंबर 2, अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर बोर्ड द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा और किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में स्वयं का कीबोर्ड लाना वर्जित है। यानी दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा सभी अभ्यर्थियों को टाइपिंग टेस्ट के लिए कंप्यूटर और कीबोर्ड दोनों उपलब्ध कराया जाएगा, इसलिए आपको कंप्यूटर और कीबोर्ड की लाने की आवश्यकता नहीं है। और यदि कोई अभ्यर्थी गलती से कीबोर्ड और कंप्यूटर लाता है तो उसको प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। नंबर 4, अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र, मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड से पहचान सुनिश्चित की जाएगी। यदि आधार कार्ड नहीं होता है तो विशेष परिस्थितियों में आपका पैन कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, मतदाता पहचान पत्र में से कोई भी एक पहचान पत्र से आपका मिलान करके आपकी पहचान सुनिश्चित की जाएगी। पहचान प्रमाण पत्र की छाया प्रति मान्य नहीं होगी, यानी ओरिजिनल आपको पहचान पत्र लाना होगा। इसके साथ ही आपको पासपोर्ट साइज की नवीनतम रंगीन फोटो, पारदर्शी नीला बाल पेन आपको साथ लेकर जाना होगा। इसके अलावा कोई भी सामग्री परीक्षा केंद्र में ले जाना वर्जित रहेगा। यानी साथियों एलडीसी भर्ती की टाइपिंग टेस्ट देने के लिए आपको केवल अपना ई प्रवेश पत्र, अपनी पहचान आईडी, एक पासपोर्ट साइज का नवीनतम रंगीन फोटो और पारदर्शी नीला बाल पेन आपको साथ लेकर जाना है। इसके अलावा कोई भी सामान सामग्री आपको परीक्षा केंद्र पर नहीं ले जाने दिया जाएगा, इस चीज का आपको ध्यान रखना होगा। इसके बाद राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा ई प्रवेश पत्र राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की वेबसाइट rsmssb.rajasthan.gov.in या rssb.rajasthan.gov.in या अपने एसएसओ आईडी के माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा ई प्रवेश पत्र की सूचना अलग से दी जाएगी। साथ ही दोस्तों नंबर 6, मॉक टेस्ट ट्रायल हेतु लिंक बोर्ड की वेबसाइट पर यथा समय आपको प्रत्यक्ष से उपलब्ध कराया जाएगा। यानी अभी तक राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती के लिए टाइपिंग टेस्ट का जो मॉक टेस्ट का लिंक उपलब्ध कराया जाएगा वह अभी तक नहीं करवाया है। जल्दी इसके लिए दोस्तों आपको लिंक राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा, जिस पर आप टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों परीक्षा केंद्र पर नकल की रोकथाम के लिए बहुत ही प्रभावी उपाय किए गए हैं। परीक्षा में नकल करने के नाम पर
ठगी कराने वाले गिरोह या किसी के साझे या बहकावे में नहीं आए। साथ ही विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार-प्रसारों से आपको बचना चाहिए। और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने इसके लिए चेतावनी भी दी है। परीक्षा संचालन में किसी प्रकार के अनुचित साधनों का उपयोग करते हुए पाया जाता है, ऐसे अभ्यर्थियों के विरुद्ध 10 लाख से लेकर 10 करोड़ रुपए तक का आर्थिक दंड और 10 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक का सजाओं का प्रावधान है। इसके साथ कठोर दंडात्मक कार्रवाई कानूनी की जा सकती है और ऐसे अभ्यर्थियों को आगे जो भी भर्ती परीक्षाएं आयोजित होगी, उसमें डेफर भी आजीवन किया जा सकता है। इसलिए इन सब लफड़ों से बचने के लिए आपको इन चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए और अपनी मेहनत और ईमानदारी के साथ जो भी भर्ती परीक्षा आयोजित होती है, उस भर्ती परीक्षा को देना चाहिए। तो साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा टाइपिंग टेस्ट आपकी 21 से लेकर 24 जनवरी तक आयोजित करवाई जाएगी। इसके लिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। साथ ही दोस्तों, इसके ई-प्रवेश पत्र का नोटिफिकेशन भी आने वाला है। उसकी सूचना हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाएगी। और जिन अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट में अभी भी कोई थोड़ी बहुत कमी है, तो उसका सुधार करें। क्योंकि दोस्तों, अभी भी आपके पास 10 से 15 दिन का समय है, तो आप इसके लिए नियमित रूप से और रेगुलर रूप से टाइपिंग करते रहें और कम से कम 3 से 4 घंटा आप टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट के लिए दें। क्योंकि दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा टाइपिंग टेस्ट ली जाएगी, इसके लिए आपको मिनिमम नंबर लाना ज़रूरी है और जो अच्छे नंबर लेकर आएगा, वही दोस्तों आगे इस भर्ती परीक्षा में मेरिट में नंबर बना पाएगा। इसलिए आपको नियमित रूप से और रेगुलर रूप से टाइपिंग की तैयारी करते रहना चाहिए। इस प्रकार दोस्तों, एलडीसी भर्ती के संबंध में और भी कोई भी नवीनतम अपडेट होगी, तुरंत प्रभाव से हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिलेगी। साथ ही राजस्थान सरकार की समस्त भर्तियों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप आरकेएम टेक इन्फो को ज्वाइन कर ले। आपको समस्त भर्तियों की जानकारी इसी प्रकार मिलती रहेगी। दोस्तों, जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।